डे 9 ऑफ आवर एनिमल सीरीज पार्ट 9। सो दोस्तों, पिछली कुछ वीडियोस में आपको मैंने दुनिया में दिखने वाले फनीएस्ट एनिमल दिखाए थे और ये उन्हीं वीडियोस का पार्ट 3 है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, ग्लोस्टर बर्ड। ये ऐसा परिंदा है जो नेचुरली हेयर कट के साथ पैदा होता है और इनकी यही लुक इन्हें बहुत ज़्यादा प्यारा और फनीएस्ट बना देती है। नंबर 2, प्रोबोसिस मंकी। ये ऐसे बंदर हैं जिन्हें दुनिया में सबसे लंबी नाक रखने वाला बंदर कहा जाता है और इनकी नाक इतनी लंबी होती है कि जिसे देखने पर ये कार्टून से कम नहीं लगते। नंबर 3 है टच फिश। वैसे तो ये मछली देखने पर इस दुनिया की नहीं लगती, लेकिन आपको ये मानना पड़ेगा कि ये मछली असल में इसी दुनिया में एग्जिस्ट करती है।